मैं आपकी तालियों से प्रसन्न नहीं होऊंगा। जिस दिन आपके दिल से ये आवाज उठ जाए कि शिव मेरे गुरु हैं, दिल से दिमाग से नहीं, जिस दिन आपके दिल से ये आवाज उठ जाएगी, मैं कहीं भी रहूं आसमान में या धरती पर, जिस दिन आपके दिल से ये आवाज उठ जाएगी शिव मेरे गुरु हैं, मैं शिव का शिष्य हूं, उस दिन मैं ताली आपके लिए बजाऊंगा। आप मेरे लिए क्या तालियां बजाते? चले थे हम आप किलों के दिल में शिव को उतारेंगे, वह शिव सत्ता उतरेगी, लोग शिव जैसा होने लगेंगे और जगत फुलवारी बन जाएगा, सुगंध फैल जाएगी। क्योंकि इंसान ही वो ईंट है जिसे समाज बनता है, देश बनता है, दुनिया बनती है।